BS6 स्प्लेंडर प्रो गाड़ी है भाई। इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ है, ये किक का किरीर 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 का आवाज़ आ रहा था बहुत ज़्यादा। थोड़ा सा इधर करने के बाद किक जो है बंद हो जाता था, उसके बाद फिर किक मारने के बाद मतलब फिर आवाज़ शुरू हो जाता था। फिर प्रॉब्लम क्या था, मैं एक चीज़ गौर किया हूँ, मैं दिखाता हूँ आपको। ये देख रहे हो, ये गियर चेंजर है, यहाँ पे लगता है, यहाँ पे ये देख रहे हो, ये टूट गया है। टूटने के बाद इसमें से निकलने के बाद ये किक में आके यहाँ पे आके ये फंस गया था। ठीक है, यहाँ पे आके जो फंस गया, ठीक है, फंसने के बाद जो है ना वो दिक्कत करने लग गया। किक में जाके ये साफ्ट में जाके फंस गया। फंसने के बाद मतलब जो किरीर किरीर का किक का आवाज़ आ रहा था बहुत ज़्यादा। ये वाला चेंजर गियर वाला है, ठीक है, ये देख रहे हो, इसी का ही दिक्कत था। ठीक है, ये मतलब ये नया डाल दूंगा, बिल्कुल ओके हो जाएगा गाड़ी। ठीक है, BS6 गाड़ी है भाई, ये नया गाड़ी है, ज़्यादा दिन नहीं हुआ, देख रहे हो, बिल्कुल न्यू गाड़ी है भाई। ये सब प्रॉब्लम, छोटा छोटा प्रॉब्लम सब देख रहे हो कितना बड़ा क्रैक कर जाता है। ठीक है, ये कल स्टापा खोला हूँ, खोलने के बाद तब फोल्ड ये पता चला ये किक में जाके यहाँ पे फंसा हुआ था। ठीक है, यहाँ पे जाके फंसा हुआ था। ये नया डाल दूंगा, ये लेकर आया हूँ नया ये वाला। ठीक है, ये नया डाल दूंगा, बिल्कुल झकास हो जाएगा। किक का भी आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, गियर भी बढ़िया काम करेगा, क्योंकि गियर भी टाइट लग रहा था इसलिए मैं खोला हूँ। ठीक है, बिल्कुल ओके हो जाएगा। ठीक है।